Good morning students. Today in this video we will be concentrating upon structure and nature of carbonyl group. First of all, if we talk about carbonyl group, carbon is surrounded by 3 sigma bonds and 1 pi bond. Due to presence of 3 sigma bonds, the hybridization of carbon is sp2. And whenever hybridization is sp2, structure is trigonal planar. In that trigonal planar structure, this is the pi bond which is lying above and below the internuclear axis. This bond sigma, it is named as sp2p sigma bond. Why? Because carbon is utilizing sp2 hybrid orbital, whereas oxygen is utilizing p orbital to form it. Next point is that carbonyl group is polar in nature. Why polar? Because oxygen is more electronegative as compared to कार्बन. तो कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज और ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज. तो ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसलिए इलेक्ट्रॉन क्लाउड जो पाई का है वो अनसिमेट्रिकल हो जाता है क्योंकि वो ऑक्सीजन की तरफ शिफ्टेड होता है. और इन दोनों चार्जेस की वजह से ये कार्बोनाइल ग्रुप कैन एक्ट एज इलेक्ट्रोफाइल आल्सो एज न्यूक्लियोफाइल also. Nucleophile due to presence of negative charge and electrophile due to presence of positive charge. Now, if we talk about resonating structures of carbonyl group, there are 2 resonating structures. When this double bond is shifted towards oxygen, as oxygen is more electronegative, तो यहाँ पे नेगेटिव और ये पॉजिटिव चार्ज है. दोनों स्ट्रक्चर्स का आपस में रिलेशन क्या है? दे आर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स. नाउ वन इंपॉर्टेंट नोट इज रिटन हियर. What are the similarities and dissimilarities between CO and CC डबल बॉन्ड? ये कार्बोनाइल डबल बॉन्ड है और ये इथिलीनिक डबल बॉन्ड है. दोनों में सिमिलैरिटीज क्या है? फर्स्ट सिमिलैरिटी इज दैट इन बोथ वन बॉन्ड इज सिग्मा, इन अदर इज पाई. इसमें भी और इसमें भी. दूसरा सिमिलैरिटी दैट कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज्ड है और यहाँ पे भी कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज्ड है. तीसरा कॉमन पॉइंट, बोथ आर प्लेनर इन नेचर. तो डिससिमिलैरिटीज क्या है? डिससिमिलैरिटीज का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि कार्बन ऑक्सीजन ये डबल बॉन्ड जो है इट इज पोलर इन नेचर, जबकि कार्बन कार्बन बॉन्ड इज यहाँ पे डबल बॉन्ड इज नॉन पोलर. यहाँ पे इसका बॉन्ड लेंथ शॉर्टर होता है, लेकिन जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है वो लॉन्गर होता है. देन इट अंडरगोज न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन. हाउएवर जो हमारे पास C डबल बॉन्ड C है वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शंस देते हैं. तो ये डिफरेंस है, ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन देते हैं, ये इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शंस देते हैं. नाउ इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर ऑफ कार्बोक्सिल ग्रुप, इसमें RCOOH ग्रुप है. इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये कैसे बनता है? डबल बॉन्ड मूव करते हैं इस ऑक्सीजन पर बिकॉज ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव. तो यहाँ पर पहले 2 लोन पेयर थे, नाउ 3 लोन पेयर्स विल बी हैविंग नेगेटिव चार्ज. तो इस ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आया. यहां से जो लोन पेयर है इस साइड को मूव करेगा जहां पे पहले सिंगल बॉन्ड है और अब क्या हो जाएगा? डबल बॉन्ड. ऑक्सीजन के ऊपर 2 लोन पेयर पहले थे और अब 1 रह गया, इसलिए पॉजिटिव चार्ज. हेंस दिस स्ट्रक्चर, ये दोनों आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं जिनमें से इस स्ट्रक्चर में 2 पोल्स डेवलप हुए हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव पोल. और इन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की वजह से हम 2 रिजल्ट्स पे पहुंचते हैं. और वो 2 रिजल्ट्स क्या हैं कि अगर हम किसी अल्कोहल और ईथर के साथ इस कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड को, जो सिंगल बॉन्ड कार्बन ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड है, इसको अगर कंपेयर करें तो अल्कोहल और ईथर के मुकाबले में इसकी जो बॉन्ड लेंथ है वो कार्बोक्सिलिक एसिड में शॉर्टर होगी एज कंपेयर टू अल्कोहल और ईथर. और जो कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन का बॉन्ड लेंथ है उसको हम कंपेयर कर रहे हैं प्योर एल्डेहाइड्स और कीटोन्स के साथ, और उनके कंपैरिजन में यहाँ पे जो डबल बॉन्ड वाले कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड लेंथ है वो थोड़ा सा लॉन्गर है. तो ये एल्कोहलिक ग्रुप है, ये हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है, ये एसिड और एल्डेहाइड और कीटोनिक ग्रुप है. इसमें हमारे पास 142 पिकोमीटर बॉन्ड लेंथ है. इसमें ये कार्बन ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड की 136 है और डबल बॉन्ड वाले की 123 है. इसमें डबल बॉन्ड वाले की 120 पिकोमीटर है. इसी से हम कंपेयर कर सकते हैं एल्डेहाइड्स, कीटोन्स, एल्कोहल्स या ईथर्स को विद कार्बोक्सिलिक एसिड. नाउ
ये जो कार्बोक्सिल ग्रुप है वो पोलर है, क्योंकि अभी हमने देखा कि इस स्ट्रक्चर के अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चार्जेस डेवलप हो रहे हैं, दिस इज द रीजन। नेक्स्ट और लास्ट पार्ट क्या है इसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर के अंदर कि कार्बोनाइल ग्रुप और कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को कंपेयर करते हैं। हमने दो ऊपर पढ़ी कार्बोक्सिलिक एसिड्स की और यहाँ पे कार्बोनाइल ग्रुप की। इसके अंदर कार्बन के ऊपर पॉजिटिव पार्ट है और यहाँ नेगेटिव पार्ट है, जबकि हमने पहली दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में क्या देखा था कि कार्बन के ऊपर कोई भी पॉजिटिव चार्ज नहीं आता है। अगेन यू कैन सी कार्बन के ऊपर कोई पॉजिटिव चार्ज नहीं है, पॉजिटिव चार्ज भी यहाँ पर ऑक्सीजन के ऊपर है। इट मीन्स कि जो कार्बोनाइल का कार्बन है वो ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, या फिर अगर मैं कहूं कि कार्बोक्सिल ग्रुप का कार्बन वो लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव है एज कंपेयर टू कार्बोनाइल कार्बन ऑफ एल्डेहाइड्स एंड कीटोन्स। तो इसमें हमने इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर के साथ साथ स्टूडेंट्स कंपैरिजन भी पढ़ा है और फंक्शनल ग्रुप्स के साथ। थैंक यू, हैव अ गुड डे।